रिपोर्ट सामने आई है कि राजस्थान में भारतीय सेना की 3 मिसाइल मिसफायर कर गए। यहां पर 20 से 25 किलोमीटर रेंज के मिसाइल टेस्ट किए जा रहे थे। अचानक से ये मिसाइल मिसफायर कर गए और आसपास के गांव में फील्ड पर जाकर गिर पड़े। फॉर्चुनेटली किसी को कोई नुकसान नहीं हुआ, मगर जैसे ही मिसाइल मिसफायर की न्यूज़ सामने आई, पाकिस्तान अलर्ट हो गया और वहाँ पर टेंशन इस बात की थी कहीं ब्रह्मोस पाकिस्तान की तरफ दोबारा मिसफायर तो नहीं हो गया। वैसे भी मैं आपको बता दूं कि मिसाइल मिसफायर होते हैं, चाहे रसिया हो, यूक्रेन हो, जापान हो, ताइवान हो या फिर चाइना हो। हर कंट्री में आप देखेंगे कि मिसाइल मिसफायर